सॉरी भैया, ये वापस रख लो प्लीज। थैंक यू भैया। कलाकार मोहम्मद रफीक फ्रॉम बाड़ में राजस्थान। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ और ये एक संदेश देना चाहता हूँ। राजस्थान के अंदर बहुत गर्मी का मौसम है, तो आप कृपया करके अपने अमूल्य समय को छोड़कर और परिंदों के लिए कुछ करिए। दोस्तों, आप जब कोल्ड ड्रिंक वगैरह लेते हैं तो थोड़ा उनके ऊपर ध्यान दीजिए। जो अपने राजस्थान की शान है और देश की शान है परिंदे, तो पक्षियों के लिए थोड़ा बहुत करें और उनके लिए परिंदे लगाए। जय हिंद, जय भारत।